उज्बेकिस्तान पिलामानंको भारतर दुईटी कप सिरफ न देबाको परामर्श विश्व स्वास्थ्य संगठन बुधवार दिन परामर्श देछि। नोएडा स्थित औषध कंपनी मैरियन बायोटेक द्वारा निर्मित दुईटी काश सिरप को नहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन परामर्श देछि। दुईटी औषध होछि एम्ब्रोनोल और DOK1 सिरप। बुधवार दिन जारी करिଥିବା मेडिकल प्रोडक्ट सतर्क सूचना रे विश्व स्वास्थ्य संगठन कहिछि मैरियन बायोटेक द्वारा प्रस्तुत उक्त औषध गुड़िक निम्न धरणर उत्पाद गाइडलाइन को आधार कर प्रस्तुत कर औषध को गाइडलाइन बाहर उत्पाद भाव में विवेचना WHO तार वेबसाइट रे सतर्क सूचना जारी करिछि। WHO मेडिकल रिपोर्ट अनुसार उभय औषध डाइथिलिन ग्लाइको बा एथिलिन ग्लाइको नामक रासायनिक पदार्थ अच्छी जार मात्रा ग्रहणीय नुह। उज्बेकिस्तान रे दुईटी काश सिरप खाइबा परे 18 पिलांकर मृत्यु होइथिला। उज्बेकिस्तान रे पिलामानंको भारतर दुईटी कप सिरप न देबाको परामर्श WHO एने बुधवार दिन परामर्श देछि। नोएडा स्थित औषध कंपनी मैरियन बायोटेक द्वारा निर्मित दुईटी काश सिरप को नहीं WHO एभली परामर्श देछि। अधिक आलोचना करबा वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर श्रीकांत धरा आम सहित जोड़ी होइछन्ति। डॉक्टर धरा वर्तमान समय रे जो गाइडलाइन आसुछि WHO रो जे उज्बेकिस्तान रे पिलामानंको भारतर जो मैरियन बायोटेक द्वारा निर्मित कप सिरप दुईटी न देबा पई कहा जायछि कारण पूर्व 18 पिलांकर कप सिरप ने मृत्यु होइतिबा अभियोग उज्बेकिस्तान रो आसीथिला। कोन कहबे ने देखो आगु आम भी देखीचे जितेबले एथिलीन ग्लाइकोल जो सब्सटेंस अच्छी जहाँ देह प्रति क्षतिकारक पहुंचे आगु मन थी आफ्रिकान कंट्री गोटे बैन होता कारण से 50 ऊर्ध्व शिशु से अफेक्टेड होते मृत्युवरण भी करते से बहुत नियम कड़ाकड़ी कराइला। ठीक से बाहर को जो कप सिरप गुड़िक जाऊँगी छुआ मान क्षेत्र में युड़िक क्षतिकारक पहुंचब जमी एथिलीन ग्लाइकोल जोटे थे विभिन्न मल्टी ऑर्गन डिस्फंक्शन करने सहित स्नायुगत दुर्बलता कराए एवं एतिरे जीवन प्रति विपद थाए। तो डाइएथिलीन ग्लाइकोल तार जहाँ कंपोजिशन एगुड़िक निहाती छोट छुआ मान पक्षरे एवं अति वृद्ध वयस्क पक्षरे क्षतिकारिक से क्षेत्र में आम जो जोड़ाक बाहर को होची आम देश रे भी कहतु बाहर को जो जो रप्तानी होची किंबा जोड़ाक बाहर आसूँ निश्चय आमको ध्यान देवा पड़ो। केवल बाहर देश को नुहे आम देश में जो गुड़िक औषध गुड़िक होची तीक्ष्ण नजर रखा और तदारक करवा हूँ निश्चय वर्तमान समय आह्वान। एवं बाहर देश को जिते जाऊँगी सेगुड़िक केते कटकणा अच्छी केते नियम करो मैंने नियम उल्लंघन कर देखा समय आसला। आम आगु भी जानीचे विगत किसी वर्ष भितर या बहुत गुड़े हेल्थ रिलेटेड हाजार्ड होती तेणु या निश्चय सतर्कता अवलंबन करने दरकार अच्छी। केवल राज्य नुहे केंद्र सरकार प्रति तत्पर है आशा करी। जो डाइथिलिन ग्लाइको बा एथिलिन ग्लाइको नामक रासायनिक पदार्थ कप सिरप कथा कह कौन प्रभाव पड़ी था शरीर उपरे? देखो मुख्यतः एगुड़िक छोट छुआ मान तार खराब प्रभाव पड़ी था जमी कहती मल्टी ऑर्गन डिस्फंक्शन जमीक विभिन्न ऑर्गन को अफेक्ट करवा किडनी अफेक्ट करवा आखि को अफेक्ट करवा एवं यह द्वारा स्नायुगत दुर्बलता हवा देखा जाए। तेणु छोट छुआ मान को देले यह जनित जो समस्या गुड़िक थाए आगु भी देखी पाखापाखि 60 लोक शिशु मृत्युवरण करते ये जिते कौन आफ्रिकान कंट्री। तेणु सेगुड़िकर जो साइड इफेक्ट जनित समस्या एगुड़िक नॉर्मली तार वाटर बेस्ड थाए एगुड़िक जो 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 गुड़िक नॉर्मली अलाउएबल अच्छी सेगुड़िकर एते साइड इफेक्ट नहीं कि जिते सस्ता जिनस मिले तार अल्टरनेटिवटा ताकू यूज कर दियंती जोड़ा टेस्टलेस थाए तेणु लोग जानी पारंतिनी एवं ताकू खाइबा द्वारा आमर विभिन्न ऑर्गन को अफेक्ट करे। तेणु ताकू निश्चय तदारक करवा दरकार अच्छी साइड इफेक्ट को जेहेतु आम जीवन प्रति विपद रोचे ताकू देखिकी आम जिते व्यवहार करुचे तार कंपोजिशन ऊपर ध्यान देवा जरूरी अच्छी। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर धर आपणकर आलोचना।